सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। ब्लॉग का है। ज्यादा सही बात है, कल मैं से नहीं बोल पा रही थी। चलो हेलो, बोलो बना डालो। सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल मम्मा एंड प्रिंसेस। आप सब कैसे हैं? होप सो आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो हम आज पापा के साथ जा रही भवानी पटना घूमने एंड अभी मुझे नहीं पता कहाँ जा रहे हैं। पापा कहाँ जा रहे हैं? वाटरफॉल। देखिए मुझे खुद कंफर्म नहीं कहाँ जा रहे हैं। तो चलिए, और पता है फ्रेंड्स, हम लोग का प्लान तो सुबह का था कि मॉर्निंग में हम लोग कहीं जाएंगे, पर इतने लेजी है, वीकेंड है, तो फिर हम सब लोग नहीं उठ पाए, तो फिर मॉर्निंग का प्लान कैंसिल हो गया। तो अब हम लोग खा पी के अब निकले हैं। तो चलिए चलते, वैसे मौसम तो देखिए अच्छा है, जल्दी चले। I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. देखिए ये है वाटर पार्क है। वाटर पार्क जैसे वाटर पार्क हो गया। वाटरफॉल अंदर जाने का एंट्री का मेन लुक है, अच्छा लग रहा है। वहाँ पे सब वाइल्ड लाइफ इसमें। चलिए फिर अंदर चलते हैं, बहुत अच्छा लुक है। पानी पीने के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये टिकट है, ये 20 रुपीज़ पर पर्सन है। Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. ये बाबर में कार पार्क कर दी है, सबकी कार उधर पार्क है, ब्लर हो गया है, पता नहीं क्यों फोन ब्लर हो रहा है। तो हम जा रहे देखने, ये पूरा ग्रीनरी बहुत है यहाँ पे। Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 पापा मम्मी लोग वहाँ पहुँच गए और मैं अभी भी पीछे हूँ। जल्दी चलते हैं। यहाँ पे देखिए सब प्लेग्राउंड, मतलब बच्चों के लिए थोड़ा सा राइड, स्विंग है, सीसो है क्या? नहीं, सीसो नहीं है, सिर्फ स्विंग है और एक वो है स्लाइड है। तो हम यहाँ ऊपर तरफ जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स सोलर पैनल लगा है और यहाँ पे सिर्फ मेन यहाँ पे नेचर है और वाटरफॉल है। वाटरफॉल वाली वैसे उतनी अच्छी नहीं है, जिसमें आप गई थी, आप पापा गए तो ज़्यादा अच्छी थी ना। आपने वो वाली वीडियो देखी है? अगर नहीं देखी है तो देख लीजिए, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, तो आप मम्मा के पापा को वाटरफॉल वाली वीडियो देख सकते हैं।
जाए देखें। यहाँ ऊपर से लोग कहते फोटो बहुत अच्छी आती है। I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. अब हम लोग फिर नीचे चलते, जहाँ ऊपर आए थे नीचे जा रहे हैं, और अब जाने का टाइम भी हो गया क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा रात नहीं करनी चाहिए। क्यों नहीं करनी चाहिए अम्मा? क्योंकि यहाँ पे जंगल एरिया है, इसलिए यहाँ पे एनिमल्स आ जाते हैं रात में, तो हम लोग यहाँ पे और देर नहीं रुक सकते। तो चलिए अब घर चलते हैं वापस। घर वापस चले कहीं और चलेंगे? कहीं और भी चलेंगे, तो चलिए चल के देखते हैं। वो देखिए फ्रेंड्स, अपी ने क्रैब को नोटिस किया है। कोई बर्ड मर गई है, उसी को क्रैब खा रहे हैं। बना लो, शॉर्ट बना लो, इंस्टाग्राम पे बना लो। Today's gonna be a good day. Wake up. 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 ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से डाउन कितना है वो है। ऐसे देखिए वीडियो में उतना नहीं डरावना लग रहा है। वाओ। I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. छोटा तो तोड़ो। दो तीन का। भागो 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 भागो, बस बस। अरे भागो जल्दी। तो मैं आज वापस जा रही हूँ घूमने। एक पार्क है, तो वहाँ जाके मम्मा जा चुकी थी। मम्मा को वाला ब्लॉग नहीं देखा तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, जल्दी जाके देख ले। और तो अब हम लोग देखने जा रहे हैं, तो मैं दिखाती हूँ कि मेरा एक्सपीरियंस वहाँ पे कैसा है। तो चलिए चले डोर बंद कर दीजिए। वो आंटी जो यहाँ रहती है देख रही थी, उनको बाय कर। कहाँ? वाटरफॉल? हाँ, क्यों नहीं, क्यों नहीं। जगह तो बहुत है सबके लिए, राइट? सो फ्रेंड्स, उस टाइम मैं इसलिए चिल्लाई थी बिकॉज ऐसे ही मैंने कार का डोर खोला, अपनी इतनी जोर से स्क्रीम करी, मुझे क्या हो गया। तो उसका एक्शन का रिएक्शन था, एक्चुअली लिजर्ड थी। तो फ्रेंड्स, ये बंगलो देखिए, जैसे साउथ की फिल्म में शूटिंग नहीं होती है किसी घर की, तो वैसे एकदम लग रहा है। और देखिए यहाँ पे कार वार भी बहुत खड़ी है, तो हो सकता होती भी हो, ऐसे तो अच्छा लग रहा है। सो फ्रेंड्स, अब हम लोग भागीरथी पार्क के अंदर एंटर हो चुके हैं। एंड इसकी टिकट था वो 20 रुपीज़ पर पर्सन था। एंड अभी विंड भी बहुत अच्छे से चल रही है, थोड़ी थोड़ी विंड चल रही है। तो Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. कैसा लग रहा है यहाँ पे आके? Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different अप्पी की season, चप्पल टूट गई है। So sad अप्पी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मम्मा के ब्लॉग में देखा होगा, ऐसे बॉटल की तरह सब है बना हुआ। और वो देखिए कमोड से आपने देखा होगा कैसे बनाया है। What? So I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. So flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes बॉटल ब्लैक पेंट करके तो बहुत अच्छी लगती है। फाउंटेन भी जल रहा है, मतलब चल रहा है। फाउंटेन जल रहा है। वो देखिए फ्रिज। Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a और वाली बॉटल को देखिए जैसे फ्लावर की तरह बनाया गया और पीछे फाउंटेन। कितना अच्छा लुक है, कितना अच्छा लग रहा है ना। यहाँ पे देखिए बूट्स कैसे बनाया है। आप कभी सोचते हो कि बूट्स आप ऐसे बना सकते हो? नहीं ना। हाँ दिखाया मैंने। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ का उड़ीसा का कल्चर है। वहाँ पे डॉग है कि गोट है? वो गोट लग रही है, ब्लैक वाली। ओ सॉरी, काऊ है। वो इतनी छोटी सी तो मुझे गोट ही लगी। ये क्या पका रही है? ओह सॉरी आंटी, सॉरी। नहीं, ये भी कुछ खड़ी हुई है। वो उधर ये आप इधर साइड नहीं आई थी क्या? वो जो अंकल खड़े, मुझे लगा उन्हीं में से। वो बाद में जब मूवमेंट किए थे पता चला कोई और। Set a goal, you control any steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. बारिश हो रही है क्या? तो वो लेडीज education. I try to do this every day, call it replication. Wake up. वो मुर्गा हम लोग की बरेठी में भी है ना? Today's gonna be a good day. वहीं से आया है। Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a वो अंकल मम्मा, wake up. वो अंकल देखिए पापा, वो अंकल के पास छोटा सा हाथ है। वो किसका हाथ है? अरे तो मुर्गे तो उतनी दूर है, पैर इतना उधर कैसे आ गया? लिया है। अंकल के हाथ में लोहा तो वो तो नहीं, हथौड़ी कह रहे, हथौड़ी। गांव में तो अब भी ऐसी छत रहती है ना मम्मा। मटकी बना रहे हैं शायद। ये काऊ लग रही है, वो काऊ नहीं लग रही थी। वो देखिए सोलर पैनल। वो देखिए उनका कुआं कितना बड़ा सा है, देखिए। ओह ये देखिए उसके एग। अरे मैं तो वेजिटेरियन हूँ, जो नॉन वेजिटेरियन है उनके लिए सबके दिल में पानी आ गया होगा, मतलब मुंह में पानी आ गया होगा। इस साइड नहीं आया था ना? ये देखो इधर भी कुछ है। बटरफ्लाई है। हाँ बटरफ्लाई है। ब्लैक बटरफ्लाई काफी खूबसूरत लग रही है। बारिश हो रही है हल्की हल्की, चली जल्दी। अरे उतनी भी कुछ अच्छी नहीं है अम्मा। तो अब हम वापसी में जा रहे हैं, थोड़ा सा खत्म ही हो गया, हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई है। तो इससे बेटर है कि चले जल्दी घर चले। तो अगर बारिश फिर तेज हो जाएगी तो फिर कैसे जाएंगे ना पापा?
जाएंगे तो कार से ही, पर अभी चल के जाना भी तो है। देखो मम्मा अभी तक आई नहीं, मेरे पापा आगे चल रहे जल्दी जल्दी। अच्छा था पार्क, क्रिएटिव काफी है। मतलब आप कभी जो मतलब लाइक बॉटल्स का आप जैसे रीयूज कैसे कर सकते हो, और मतलब बहुत सारी चीज़ों का रीयूज कैसे कर सकते हो ये पता चलता है। तो अब चलिए घर वापस चलते हैं। कैसे ऊपर ऊपर है, कोई गिर ना जाए। अरे देखिए सर्कल में स्विंग लगी है। हाँ जब आप लोग आए थे वीडियो में दिखाया था हम लोग ने, इस पे बहुत सारे रखे थे, अच्छा लग रहा था। हाँ ये भी दिखाया है वही ऐसे जो आपने देखा था। Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap. So friends ये देखिए ये व्यू कितना अच्छा लग रहा है ना। एंड फ्रेंड्स आज का ब्लॉग यहीं तक था। डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। थैंक यू फॉर वॉचिंग।